बिलासपुर रेल हादसे के बाद अब रेलवे हरकत में आ गया है। रेलवे ने मुसाफिर ट्रेनों के सभी लोको पायलट्स को एक कमरे में बुलाकर शपथ दिलाई है कि अगर पटरी पर रेड लाइट दिखेगी तो वो ट्रेन को आगे नहीं बढ़ाएंगे। रेलवे ने साफ किया है कि अब लापरवाही की कोई गुंजाइश नहीं रहेगी। यात्रियों की सुरक्षा सर्वोच्च प्राथमिकता होगी। आपको बता दें कि 4 नवंबर को हुए दर्दनाक रेल हादसे ने पूरे बिलासपुर को हिलाकर रख दिया था। इस हादसे में 11 लोगों की मौत हुई थी, जबकि 20 से ज्यादा लोग घायल हुए थे। अब उसी हादसे से सबक लेते हुए रेलवे ने लोको पायलट्स को सुरक्षा के नियमों की शपथ दिलाई है, ताकि भविष्य में ऐसी घटनाएं दोबारा ना हो।